भारत को कहना चाहूंगा, या इस दरिया से हमारा पानी बहेगा या उनका खून बहेगा। ये दोस्तों, अभी कुछ दिनों पहले पाकिस्तान ने जो किया उसका बदला तो इंडियन आर्मी जरूर लेगी, पर मैं इस गधे को थोड़ा सा उसका जवाब दे देता हूँ। असल में ये बोलना चाह रहा था, ये मैं आज यहाँ पर खड़े होकर सबको बोलना चाहूंगा कि हम कुत्ते थे और हम कुत्ते हैं और हम कुत्ते ही रहेंगे। हिंदुस्तान हमारा पिटाई करेगा या हम यहाँ अपना मौत पिएंगे।